कैलिफोर्निया के किनारे पर अभी अभी पैदा हुए एलिफेंट सील के बच्चों के लिए मां का दूध हमेशा मौजूद रहता है और ये कभी दूर तक नहीं जाते। ये बस्ती दिन ब दिन बढ़ रही है। बीच मास्टर अभी भी जोश के साथ अपने विशाल हरम की हिफाजत कर रहा है। इसने कई हफ्तों से कुछ खाया नहीं है। इसकी एक मादा बच्चे को जन्म देने वाली है। वो बीते साल इन्हीं दिनों गर्भवती हुई थी। नर बच्चा पैदा हुआ है और काफी तंदुरुस्त है। इसका वजन 34 किलो है। मां अपने बच्चे के साथ एक रिश्ता कायम करती है और इसके लिए ये एक दूसरे को सूंघते रहते हैं। ये आवाजें भी निकालते हैं ताकि एक दूसरे की आवाज पहचान लें, ताकि इस भीड़ भरे किनारे पर बिछड़ जाए तो ये काम आए। पर इस बच्चे को फौरन ही खाना खाना शुरू करना होगा। अगर इसे जिंदा रहना है तो इसे अपना वजन 4 गुना करना होगा और इसके पास बस 1 महीना है। इसके बाद इसकी मां चली जाएगी। इसे अपना पहला भोजन मिल गया है। यह स्तनपायी जीवों की दुनिया का सबसे पोषक दूध है, जिसमें 55% फैट होता है। जब तक इसकी मां यहां है, इसे जितना ज्यादा हो सकेगा दूध पीना होगा। 1 महीने में यह खाने के लिए उत्तर के समुद्र में लौट जाएगी। इस बीच इसे अपना खाना खोजना भी सीखना पड़ेगा। लेकिन जाने से पहले मादा अपनी अगली पीढ़ी की तैयारी करेगी। मादाएं बच्चे पैदा करने के 24 दिन बाद मिलन के लिए तैयार हो जाती हैं। बीच मास्टर का धीरज अब जवाब देने लगा है। ये करीब 10 हफ्तों से अपने हरम में पहरेदारी कर रहा है और काफी चिड़चिड़ा हो गया है। मादाएं मिलन के लिए तैयार होती जा रही हैं, इसलिए ये उनके चक्कर भी काटता है। 2 टन वजनी ये नर मिलन के लिए इस तरह बेताब है कि लड़खड़ा कर चलते हुए रास्ते में पड़ने वाले किसी भी बच्चे को कुचल सकता है। अभी अभी पैदा हुए इस बच्चे को रास्ते से हटना पड़ेगा। बीच मास्टर निकल गया, कोई नुकसान नहीं हुआ। बच्चा सुरक्षित है। लेकिन इस किनारे पर शांति ज्यादा देर तक नहीं टिकती। दोपहर से पहले ही प्रशांत महासागर में तेज हवाएं चलने लगती हैं। समुद्र में सर्दियों का तूफान शुरू हो रहा है, इसलिए ज्वार का पानी चढ़ रहा है। भयानक लहरें किनारे की इस नर्सरी तक आ रही हैं और बच्चों को अपनी मांओं से अलग कर रही हैं। बेचारे बच्चे लहरों के शिकंजे से आजाद होने के लिए जूझ रहे हैं। ये इतने छोटे हैं कि तैर भी नहीं सकते। जो बच्चे लहरों में बह जाएंगे वो जिंदा नहीं बचेंगे। अभी अभी पैदा हुआ बच्चा भी मुसीबत में है। लहरों के थपेड़ों ने उसे कचरे के एक ढेर पर ले जाकर फेंक दिया है। इसकी मां पास में ही है, पर वो कुछ कर नहीं पा रही है। बच्चा इतना थक गया है कि ऊंची जगह पर नहीं जा सकता। एक विशाल लहर इस बच्चे के लिए मुसीबत ला सकती है। लहरों में एक और बच्चा किनारे पर आने के लिए जूझ रहा है। एक दबदबे वाला कम रुतबे वाला नर पास में ही है, लेकिन उसका सारा ध्यान मिलन पर है। उसने इस बच्चे को प्रजनन के लिए तैयार एक मादा समझ लिया है। डूबते हुए इस बच्चे के लिए यह एक बड़ी मुसीबत है।
उसकी मां ऊंचाई से बेबस होकर यह सब देख रही है। वो वहां नहीं जा सकती। तूफान थम गया है और कुछ बच्चे अपनी मां के पास लौट आए हैं। अभी अभी पैदा हुआ बच्चा खुशकिस्मत रहा है। वो किसी तरह कचरे से आजाद होकर अपनी मां के पास लौट आया है। लेकिन मां बेटे का यह बंधन ज्यादा दिन नहीं चलेगा। सर्दियां अब बीत रही हैं। जल्दी ही मां रवाना हो जाएगी। तब तक यह बच्चा ममता की छांव में पलता रहेगा।